होता है, पर क्या आप जानते हैं कि सारे कफ सेम नहीं होते? दो मेन टाइप के कफ होते हैं, एक वेट कफ और दूसरा ड्राई कफ। तो जानते हैं इन दोनों के बीच का अंतर। पहला होता है वेट कफ, जिसे प्रोडक्टिव कफ के रूप में भी जाना जाता है, अक्सर बलगम या म्यूकस उत्पन्न करता है। दूसरा होता है ड्राई कफ, जिसे नॉन प्रोडक्टिव कफ के रूप में भी जाना जाता है। ये कफ बलगम उत्पन्न नहीं करता, इससे अक्सर गले में खिंचाव महसूस होता है। अगर आपकी खांसी लगातार बनी रहती है तो जरूरी है कि आप एक हेल्थ केयर प्रोफेशनल से सलाह लें। नो द डिफरेंस, स्टे हेल्दी।